ये गाड़ी कश्मीरी गेट तक जाएगी। अगला स्टेशन संत सूरदास सीरी है। This train is bound for Kashmiri Gate. Next station is Sant Surdas City. फेस मास्क पहनना अनिवार्य है। Wearing a face mask is mandatory. बैग, टॉय, थर्मस और ट्रांजिस्टर जैसी किसी भी अप्राप्य या संदिग्ध है कि वस्तु की सूचना पुलिस सुरक्षा स्टाफ मेट्रो स्टाफ Don't touch any unattended or suspicious articles like briefcase, bag, toy, thermos, or transistor. It could be locked. Inform the police or security staff or metro staff of such articles. यह स्टेशन संत सूरदास सीरी है। दरवाजे बाईं ओर खुलेंगे। प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की दूरी का ध्यान रखें। This station is Sant Surdas City. Doors will open on the अगला स्टेशन है। next station is यह स्टेशन एस्कॉर्ट्स उचिस्तर है। दरवाजे बाईं ओर खुलेंगे। प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की दूरी का ध्यान रखें। This station is Escorts Muchis. Doors will open on the left. Please mind the gap between the platform and the train. अगला स्टेशन बाटा चौक है। Next station is Bata Chowk. कृपया आपस में दूरी बनाए रखें। Please maintain social distancing. फेस मास्क पहनना अनिवार्य है। Wearing a face mask is mandatory.
यह स्टेशन बाटा चौक है। दरवाजे बाईं ओर खुलेंगे। प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की दूरी का ध्यान रखें। This station is Bata Chowk. Doors will open on the left. Please mind the gap between the platform and the train. अगला स्टेशन नीलम चौक अजरौंदा है। Next station is Neelam Chowk, Ajronda. सरकारी दिशा निर्देश के अनुसार यात्री ट्रेन में सभी सीटों पर बैठने की अनुमति है। As per government guidelines, passengers are allowed to sit on all seats of the train. कृपया ध्यान दें, सरकारी दिशा निर्देश के अनुसार ट्रेन में खड़े होकर यात्रा करने की अनुमति नहीं है। उल्लंघनकर्ताओं पर जुर्माना लगाया जाएगा। Kind attention, please. As per government guidelines, no standing passengers are allowed on the train. Violators shall be penalized. यह स्टेशन नीलम चौक अजरौंदा है। दरवाजे बाईं ओर खुलेंगे। प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की दूरी का ध्यान रखें। This station is Neelam Chowk, Ajronda. अगला स्टेशन फरीदाबाद कोट है। Next station is Faridabad Court. कृपया आपस में दूरी बनाए रखें। Please maintain social distancing. यह फरीदाबाद स्टेशन के बाद Change here for Faridabad Station of the Indian Railways Network. क्या कैसे बनते क्या कुछ नहीं है क्या हेलो यह स्टेशन फरीदाबाद कोट है। दरवाजे बाईं ओर खुलेंगे। प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की दूरी का ध्यान रखें। This station is Faridabad Court. क्या Doors will open on the left. Please mind the gap between the platform and the train. सारे हमारे बातें करना अगला स्टेशन बड़खल है। Next station is Badkal. अभी प्लानिंग चल रही है कहाँ मारना है सरकारी दिशा निर्देश के अनुसार यात्री ट्रेन में सभी सीटों पर बैठने की अनुमति है। As per government guidelines, passengers are allowed to sit on all seats of the train. व्हाट्सएप भेज दो उसमें देखना वीडियो मैं गर्लफ्रेंड ने बनाया मेरे लिए यह स्टेशन बड़खल है। दरवाजे बाईं ओर खुलेंगे। प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की दूरी का ध्यान रखें। This station is Badkal. Doors will open on the left. Please mind the gap between. अगला स्टेशन सेक्टर 28 है। Next station is
Sector 28. फेस मास्क पहनना अनिवार्य है। Wearing a face mask is mandatory. ये तो बहुत कृपया ध्यान दें, सरकारी दिशा निर्देश के अनुसार ट्रेन में खड़े होकर यात्रा करने की अनुमति नहीं है। उल्लंघनकर्ताओं पर जुर्माना लगाया जाएगा। Kind attention. As per the guidelines, no standing passengers are allowed on the train. Violators shall be penalized. नहीं करूँगा, मैं घर में नहीं कर सकता। यह स्टेशन सेक्टर 28 है। दरवाजे बाईं ओर खुलेंगे। प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की दूरी का ध्यान रखें। This station is Sector बनाओ 28. फिर अगर Doors will open on the left. Please mind. अगला स्टेशन मेवला महाराजपुर है। Next station is Mevla Maharaj. फेस मास्क पहनना अनिवार्य है। Wearing a face mask is mandatory. यह स्टेशन मेवला महाराजपुर है। दरवाजे बाईं ओर खुलेंगे। प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की दूरी का ध्यान रखें। This station is देख SRS Mevla Maharaj. मॉडल है। Doors will ये open आते on the हैं left. हाँ। Please mind the gap between the platform and the train. अगला स्टेशन NHPC चौक उनको सिखाया है। 1.5 लाख रुपए हाँ तो बोल रहे थे ग्राफिक्स बोल Next station is NHPC chowk. एनिमेशन हाँ एनिमेशन तुमको सिखाया कि अगर तुम किसी में जॉब दे सकते हैं तुम बहुत अच्छे से सीखा है ना कैसे खाता सरकारी दिशा निर्देश के अनुसार यात्रा ट्रेन में As per government guidelines, passengers are allowed to sit in the seats. यह स्टेशन NHPC चौक है। दरवाजे बाईं ओर खुलेंगे। प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की दूरी का ध्यान रखें। This station is NHPC chowk. Doors will open on the left. Please. अगला स्टेशन सराय है। Next station is Sarai. कृपया आपस में दूरी बनाए रखें। Please maintain social distancing. ये कौन सा है कौन लिखा जल्दी लिखा
चला गया तो बोला है तो सब बदल पा रहा है लड़का वाले इस तरीका में मार्कस नगर गुलाम कैलाश नगर बिहार स्टेशन सराय है दरवाजे बारी और खुलेंगे प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की दूरी का ध्यान रखें This station is Sarai. Doors will open on the left. Please mind the gap between the platform and the train. बदरपुर जब बॉर्डर बंद है चालू होना बता तीन मिनट के दो मेट्रो जो अंदर का तुझे Next station is Badarpur. कृपया आपस में दूरी बनाए रखें चलेगा Please maintain social distancing. हमको ना लाख तक चलेगा ना कृपया ध्यान दें, सरकारी दिशा निर्देश के अनुसार ट्रेन में खड़े होकर यात्रा करने की अनुमति नहीं है उल्लंघन करताओं पर जुर्माना लगाया जाएगा Kind attention, please. As per government guidelines, no standing passengers are allowed on the train. Violators shall be penalized. पूरा ऊपर देखना अंदर कैसा होता है जब पूरा आ जाएंगे और वापस फिर वापस बात करने लग जाएंगे उसके पहले किसी भी टिकट में जहाँ भी जाए अपने मेट्रो से वहाँ जहाँ से आए वहाँ से वापस जाएंगे वहाँ जहाँ उतरेंगे उधर तक काट लेंगे बिहार स्टेशन बदरपुर बॉर्डर है दरवाजे बाईं ओर खुलेंगे प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की दूरी का ध्यान रखें This station is Badarpur. Doors will open on the left. Please mind the gap between the platform and the train. अगला स्टेशन तुगलकाबाद है Next station is Tughlakabad. सरकारी दिशा निर्देश के अनुसार यात्रियों को ट्रेन में सभी सीटों पर बैठने की अनुमति है As per government guidelines, passengers are allowed to sit on all seats of the train. यहाँ भारतीय रेल के तुगलकाबाद स्टेशन के लिए बदले Change here for Tughlakabad, station of the Indian Railways network. यह स्टेशन तुगलकाबाद है दरवाजे बाईं ओर खुलेंगे प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की दूरी का ध्यान रखें This station is Tughlakabad. Doors will open on the left. Please mind the gap between the platform and the train. अगला स्टेशन मोहन एस्टेट है Next station is Mohan Estate. फेस मास्क पहनना अनिवार्य है Wearing a face mask is mandatory. अब ये
करो स्टेटस लगा सेव कर दे यह स्टेशन मोहन स्टेट है। दरवाजे बाईं ओर खुलेंगे। प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की दूरी का ध्यान रखें। This On the station way. is On the way. Mohan Estate. Doors will open on the left. Please mind the gap between the platform and the train. अगला स्टेशन सरका विहार है। Next station is Sarita Vihar. कृपया ध्यान दें, सरकारी दिशा निर्देश के अनुसार ट्रेन में खड़े होकर यात्रा करने की अनुमति नहीं है। मेटल कैरी करना लोहे का नहीं यह स्टेशन सरका विहार है। दरवाजे बाईं ओर खुलेंगे। प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की दूरी का ध्यान रखें। This station is Sarita Vihar. Doors will open on the left. Please mind the gap between the platform and the train. जेब लेके आपका बंदूक लेके जाएंगे कृपया दरवाजों से हटकर खड़े हों। अगला स्टेशन जसोला अपोलो है। Next station is Jasola Apollo. कृपया आपस में दूरी बनाए रखें। Please maintain social distancing.
यह स्टेशन जसोला अपोलो है। दरवाजे बाईं ओर खुलेंगे। प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की दूरी का ध्यान रखें। This station is Jasola Apollo. Doors will open on the left. Please mind the gap between the platform and the train. आगे का जब होता है पुलिस वाला रास्ते के लिए तब नहीं रहता कोई प्राइवेट वाला देखा हो नाइक में सरकारी का एकदम ऐसे ही नहीं वो जिसका चेक करेगा उसके मतलब उसको पैसे मिलते हैं ऐसे ही अगला स्टेशन हरकेश नगर ओखला है। Next station is Harkesh Nagar, Okhla. फेस मास्क पहनना अनिवार्य है। Wearing a face mask is mandatory. यह स्टेशन हरकेश नगर ओखला है। दरवाजे बाईं ओर खुलेंगे। प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की दूरी का ध्यान रखें। This station is Harkesh Nagar, Okhla. Doors will open on the left. Please mind the gap between the platform and the train. कृपया दरवाजों से हटकर खड़े हों। अगला स्टेशन गोविंदपुरी है। Next station is Govindpuri. फेस मास्क पहनना अनिवार्य है। क्या पागल Wearing a face mask is mandatory. कृपया ध्यान दें, सरकारी दिशा निर्देश के अनुसार ट्रेन में खड़े होकर यात्रा करने की अनुमति नहीं है। उल्लंघन करने पर जुर्माना लगाया जाएगा। Kind attention, please. As per government management, no standing passengers are allowed on the train. Violators shall be penalized. दो बार यहाँ अंदर जाना पड़ता पैदल चलिए ओखला की तरह यह स्टेशन गोविंदपुरी है। दरवाजे बाईं ओर खुलेंगे। प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की दूरी का ध्यान रखें। This station is